हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे एक नए वीडियो में। तो गाइस अभी हम आ गए हैं परसदा वाटरफॉल। तो ये है हमारा रायगढ़ में, जो कि करीबन रायगढ़ से 15-20 किलोमीटर के बाद है। तो चलिए आपको दिखाते हैं, बने रहिए वीडियो में। चाहते हैं नहीं बस चलते हैं नहाने अभी। गाइस अभी हम जा रहे हैं, देख सकते हैं कुछ ऐसे